दोस्तों एक कैमरा तो हमने आगे सेट करा है एंड एक कैमरा दोस्तों हम पीछे सेट करेंगे। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम अवर यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज हम करने जा रहे हैं बोट अवांटे बार 1250 2.1 साउंड बार का डिटेल पे साउंड टेस्ट। दोस्तों इससे पहले मैंने आपको इस मॉडल की अनबॉक्सिंग वीडियो दे दी थी। अगर दोस्तों आपने अनबॉक्सिंग वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में मैं अनबॉक्सिंग वीडियो का लिंक दे दूंगा, जाकर आप देख लीजिएगा। क्योंकि आप सबको पता है यार, हम साउंड टेस्ट वीडियो हो या बैटलग्राउंड वीडियो, हम डिटेल पे स्पेसिफिकेशन फीचर्स के बारे में बात नहीं करते। सो जरूर से आप अनबॉक्सिंग वीडियो को देख लीजिएगा। दोस्तों यार अभी इस मॉडल का करंट प्राइस चल रहा है 6500 रुपीज। सो जैसा कि मैंने आपको अनबॉक्सिंग वीडियो में बता ही दिया था कि यार ये मॉडल जो है वो ओवर प्राइस्ड है, मतलब इस प्राइस पॉइंट में मेरे हिसाब से ये मॉडल बेस्ट नहीं है। बट हाँ, अगर आप इस मॉडल को सेल पे परचेस करने की सोच रहे हैं, जैसे कि दिवाली सेल जो आती है, तब दोस्तों यार इस मॉडल का जो प्राइस है वो 4000 या 4500 की रेंज में हमें देखने को मिलता है। तब ये मॉडल बढ़िया रहेगा या नहीं रहेगा। सो आज की वीडियो में दोस्तों हम आपको क्लियर बता देंगे कि इसकी साउंड क्वालिटी कैसी है एंड इस प्राइस पॉइंट में यानी कि 4500 में आप इस मॉडल को परचेस करेंगे या नहीं करेंगे। सो दोस्तों वीडियो को पूरे अपने एंड तक देखना है। दोस्तों आज की वीडियो में हम इस पर ऑडियो टेस्ट करेंगे, टीवी के साथ भी कनेक्ट करके टेस्ट करने वाले, आउटडोर पे भी टेस्ट करेंगे, एक कैमरा आगे रखेंगे, एक कैमरा पीछे रखेंगे। सो काफी डिटेल पे साउंड टेस्ट आज होने वाला है। साथ में दोस्तों यार प्लीज अपने हेडफोन्स का यूज करिएगा, तभी आपको साउंड क्वालिटी का पता लग पाएगा। दोस्तों रेडी रहेगा, जल्दी हम इस मॉडल का हिंदी पे भी साउंड टेस्ट लाने वाले इंस्टाग्राम पर। सो इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में मैं इंस्टाग्राम की आईडी का लिंक दे दूंगा। सर वक्त ज्यादा ना गवाते हुए अपने डिटेल साउंड टेस्ट को स्टार्ट करते हैं। Marvin Divine, Axel, and you know how we do. I'm not excited. Someone inspired. On my way to play the bay while you're alone. She loves me as she needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you love me, love me? Touch me, touch me, touch me, no. Om zimam zimam ding ding boom. Didn't even get to run.
अपने साउंड बार को टीवी के साथ कनेक्ट करते हैं एंड देखते हैं कि यार कितना बढ़िया परफॉर्मेंस हमें मिलता है। वैसे दोस्तों यार कनेक्टिविटी की तो बड़ी प्रॉब्लम है इस साउंड बार पर, ना ही हमें ऑप्टिकल की कनेक्टिविटी मिलती है, ना ही HDMI की कनेक्टिविटी मिलती है। सो हम इस साउंड बार को दोस्तों ब्लूटूथ के थ्रू कनेक्ट करेंगे एंड देखेंगे कि यार साउंड एक्सपीरियंस कैसा हमें मिलता है। सो प्लीज आप अपने हेडफोन्स का यूज करिएगा। दोस्तों हम ट्रेलर्स प्ले करेंगे एंड सॉन्ग्स भी प्ले करके आपको दिखाएंगे। दोनों बार हिंदी में लिख के गए। मस्खरा, मजाकिया, विदूषक, जोकर, क्लाउन बनना सीरियस काम है, लेकिन जीतते हम हैं। बंदे हैं हम उसके, हम पे किसका जोर। जो नहीं मिल पाती तुझे शर्म नहीं आती है। पास भी तो आती ढंग से सामने आई, जब से आई बड़ी बनाने जैसे शाही, समझ में कुछ तोड़ा जाएगा, तू भी तोड़ा जाएंगे, दिल बर्बाद कर सताया है मुझे, मेरे दिल का पता है। चलिए दोस्तों अब अपने साउंड बार का आउटडोर पे भी साउंड टेस्ट कर लेते हैं एंड देख लेते हैं कि यार कितना बढ़िया परफॉर्मेंस हमें मिलता है। दोस्तों एक कैमरा तो हमने आगे सेट करा है एंड एक कैमरा दोस्तों हम पीछे सेट करेंगे ताकि पीछे भी लाउडनेस का क्लियर पता लग सके। सो प्लीज़ आप अपने हेडफोन्स का यूज़ करिए, तभी आपको एक्चुअल में साउंड क्वालिटी का पता लग पाएगा। Autonomy is an illusion. तो दोस्तों कैसा लगा आपको इस मॉडल का साउंड, बताएगा मुझे कमेंट बॉक्स में। आई थिंक यार अब आपको क्लियर पता लग गया होगा कि इस मॉडल पर हमें एक्चुअल पर किस तरीके का साउंड परफॉर्मेंस मिलता है। सो मुझे अपना एक्सपीरियंस जरूर से कमेंट करके बताइएगा। चलिए दोस्तों अब मैं अपना लाइव एक्सपीरियंस टू बी ऑनेस्ट आपके साथ शेयर कर देता हूं। सबसे पहले बात करूं दोस्तों मैं प्राइस की, जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बता दिया था कि यार अगर आप इस मॉडल को सेल के दौरान पे परचेस करेंगे एंड इसका प्राइस आपको 4000 या 4500 की रेंज में देखने को मिले तो यार आप इस मॉडल को परचेस कर सकते हैं। अगर आपको म्यूजिक सुनना है दोस्तों, यार अगर आप म्यूजिक लवर है तो आपको कोई भी कमी नहीं मिलेगी। म्यूजिक क्वालिटी इसकी दोस्तों काफी बढ़िया हमें मिली है, चाहे हम वोकल्स क्वालिटी की बात करें, इंस्ट्रूमेंट क्वालिटी की बात करें, लाउडनेस की बात करें या बेस क्वालिटी की बात करें। दोस्तों यार 4500 में अगर आपको ये मॉडल मिलता है तो मेरे हिसाब से काफी बेस्ट डील है, आप परचेस कर लीजिएगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों टीवी वॉचिंग में। यार दोस्तों टीवी वॉचिंग में ये बेटर ऑप्शन नहीं है। अगर आपको टीवी वॉचिंग के लिए कोई बढ़िया साउंड बार परचेस करना है तो यार एटलीस्ट आप HDMI ARC या ऑप्टिकल की कनेक्टिविटी वाले साउंड बार को परचेस करना चाहिए। सो दोस्तों यार
टीवी वॉचिंग के लिए ये बेटर ऑप्शन नहीं है, क्योंकि हमने इस पर ट्रेलर भी प्ले करके देखे एंड म्यूजिक भी प्ले करके देखा। सो यार परफॉर्मेंस आपको उतना बढ़िया नहीं मिलेगा। जो मेरा एक्सपीरियंस है दोस्तों, उस हिसाब से मैं टू बी ऑनेस्ट आपको बता रहा हूँ, टीवी वॉचिंग के लिए ये साउंड बार बेटर ऑप्शन नहीं है। आप मोटोरोला के साउंड बार को परचेस कर सकते हैं या बोट के ही साउंड बार को परचेस कर सकते हैं, कोई दूसरे वाले मॉडल को, जैसे कि बोट अवांटे बार 1500 या 1550। दोस्तों वो मॉडल्स काफी बेटर है एंड सेल्स पे वो मॉडल भी हमें काफी बढ़िया डिस्काउंट में देखने को मिल जाते हैं। 5500 की रेंज में हमें देखने को मिल जाते हैं। सो आप उन मॉडल्स पे जा सकते हैं। बट अगर आपको खाली म्यूजिक सुनना है तब आप इस मॉडल को परचेस कर सकते हैं, वहां पर आपको कोई भी कमी नहीं मिलेगी। अब बात कर लेते हैं दोस्तों आउटडोर में इस मॉडल का किस तरीके का परफॉर्मेंस हमें मिला है। दोस्तों यार आउटडोर में भी मैं यही कहूंगा कि यार साउंड क्वालिटी उतनी बेटर नहीं है, लाउडनेस की कमी हमें मिल जाती है, क्योंकि इस पर हमें केवल 80 वॉट्स RMS का साउंड आउटपुट मिलता है। सो यार आउटडोर के लिए ये बेटर ऑप्शन नहीं है। मेरे हिसाब से आपको बोट के बड़े मॉडल्स ही परचेस करने चाहिए आउटडोर के लिए भी, वो एक ज्यादा बेटर ऑप्शन है। दोस्तों अगर आपको म्यूजिक सुनना है तभी आप इस मॉडल को परचेस करिएगा, अदरवाइज मत परचेस करिएगा। एंड दोस्तों रेडी रहेगा, जल्दी हम इसका डिटेल बेस टेस्ट भी लेकर आने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों यार म्यूजिक लिसनिंग के लिए तो एक बढ़िया ऑप्शन है। सो इसका बेस भी टेस्ट करके देख लेंगे। दिवाली सेल में अगर आप इस साउंड बार को परचेस करने की सोच रहे होंगे तो आपको थोड़ी हेल्प भी हो जाएगी। सो डिटेल बेस टेस्ट का भी इंतजार आप जरूर से करिएगा, जल्दी वो वीडियो भी आ जाएगा। सो फ्रेंड्स आशा करता हूं यार ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करिए, शेयर करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।